सचखंड श्री दरबार साहब विखे सिख कौम के शहीद भाई बलविंदर सिंह जटाणा अते भाई चरणजीत सिंह चन्ना उन्हां दा शहीदी दिहाड़ा मनाया गया। अखंड पाठ साहब के भोग पाए गए ने। श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान ने अते सिंह साहिबाना ने मिल के पंथक जथेबंदियां दे नाल दोनों परिवारों नूं सन्मानित किया। बहुत वधिया जी, बहुत महाराज ने बहुत कृपा करी है जी। हाँ जी, उन्होंने पंजाब दे जिहड़ी आ पंजाब वास्ते पाणियां दी राखी वास्ते जिहड़े अपनी शहीदियां दित्तियां ते अज जिहड़ा उन्हां नूं उन्हां दे निमित्त पाठ रखे गए ने, उन्हां दे भोग पाए गए ने, उन्हां सन्मानित कीता गया परिवारक मैंबरां नूं। तुहानूं की समझदे हो कि तुहाडे मन च की कोई बलबला उठदा जां कोई तुहाडे मन च कोई भावना उठदी? हाँ हाँ जी, सानूं उठदी वी नवीं जागरूकता होवे, नवीं जिहड़ी नवीं पीढ़ी आ उहनूं पता लगे वी अगे वास्ते वी असीं वी ਪਾਣੀ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਮਰਹੂਮ ਗਾਇਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਈ ਜਟਾਣਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੇਰ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਮੁੱਸੇ ਵਾਲੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਬੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਸਲ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਨਾਮ ਆਉਣ ਲੱਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਮੁੱਸੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਲਿਆਂਦਾ ਮੂਹਰੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਚਾ ਜੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓਗੇ? ਆਇਆ ਜੀ ਬਲਾ। ਚਲੋ, ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਦਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡ ਜਟਾਣਾ, ਭਰਾ ਸਰਦਾਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਟਾਣਾ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਚਾਚਾ ਜੀ ਦਾ ਲੜਕਾ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿੰਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਹੀਦ? ਇਹ ਪੂਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕਰਿਆ ਸੀ, ਚਾਰ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਤੇ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਹਵਲਾ 'ਚ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਕਾਰਨ ਬਚ ਗਏ, ਬਾਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈਗਾ ਸੀ ਸਾਰੇ ਖਤਮ ਕਰਤਾ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਫਿਰ ਭਾਈ ਜਟਾਣਾ ਜੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ ਵਜੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹ ਰੋਸ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕੌਮ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੋਏ ਹੋਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਰੋਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੈਗਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਚਲੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਜਾਣੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਦੁੱਖ ਹੈਗਾ ਸੀ ਜ਼ਰੂਰ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਚਲੋ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਦੇ ਲਿਖੇ ਲੱਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀਆਂ ਐਸ ਵਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ? ਦੇਖੋ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹਿਰ ਨਹੀਂ ਰੋਕੀ ਵੀ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਹੱਕ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਯੋਧਿਆਂ ਨੇ ਹੀ ਨਹਿਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਰੋਕੀ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਭਾਈ ਜਟਾਣਾ ਜੀ ਉਹ ਉਸ ਵੇਲੇ? ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲੇ ਜਾਣਾ ਸੀ ਇੱਥੇ। ਅੱਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਜੀ? ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇ ਵਾਲੇ ਆ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਦੱਸਤਾ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਹੀਦ ਕੌਣ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਕਿਆ ਸੀ, ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਕਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸਤੇ ਕਿਆ ਕੰਮ ਸੀ। ਅੱਜ ਕਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਰੱਖੇ ਗਏ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ? ਇਹ ਦਲ ਖਾਲਸਾ ਵੱਲੋਂ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭੋਗ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਕਿਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਦਲ ਖਾਲਸਾ ਵੱਲੋਂ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਖੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨਾ ਕਿ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੀਆਂ ਵੀ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੀਆਂ ਕੰਮ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਟਾਣਾ ਅਤੇ ਭਾਈ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਅਤੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੰਥਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਥ ਪ੍ਰਤੀ ਘਾਲਣਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕਾਂ, ਹਿੱਤਾਂ, ਆਜ਼ਾਦੀ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂਸੱਤਾ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਲੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਨਤਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ 31 ਵਰਿਆਂ ਬਾਅਦ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਟਾਣਾ ਆਪਣੇ ਚਾਰ ਸਾਥੀਆਂ ਭਾਈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਪੰਜੋਲਾ, ਭਾਈ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਫੌਜੀ ਅਤੇ ਭਾਈ ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਭਾਊਵਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐੱਸ ਵਾਈ ਐੱਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿਰਮਾਣ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਢੰਗ ਨਾਲ, ਰਾਇਪੇਰੀਅਨ ਸਿਧਾਂਤ ਦੇ ਉਲਟ ਜਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਲੁੱਟੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਲੁੱਟੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਸ ਲੁੱਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਐੱਸ ਵਾਈ ਐੱਲ ਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਐਸਾ ਬੰਨ ਮਾਰਿਆ
कि ना तो फिर कोई सरकार तो ना फिर कोई अदालत उस बन नू तोड़ सकी। सो उसका एक नवेकला योगदान है। असं ये नहीं कहते कि कल्ला यही एक्शन है, भाई बलविंदर सिंह जटाना ने 10 साल संघर्ष लड़िया, होर भी बहुत सारे दुष्ट उसने सोधे ने, पर यह जड़ा एक उसका काम सी एक्शन सी, ये रहिंदी दुनिया तक पंजाब ते पंथ दे जड़े नाल जुड़े लोग ने, जड़े संघर्ष नाल जुड़े लोग ने, इस नूं याद करनगे। अज उहदा बलविंदर सिंह जटाने का नाँ जड़ा इस एक्शन दे नाल जुड़ गया और अज दुनिया जानती है कि SYL का मुद्दा की है ते बलविंदर सिंह जटाना कौन हन। जिस परिवार के जियां नूं उस वेले दे बुच्चड़ पुलिस अफसर सुमेध सिंह सैनी ने अपने सरकारी ते गैर सरकारी टाउटां ते करिंदियां कोलों शहीद करवाया सी, अज उस परिवार दे जी भी इत्थे मौजूद ने। परिवारां दे शहादत तो बाद ते अपनी शहादत तो पहला 2 सितंबर नूं भाई जटाना नाल मेरी गल होई सी, तां उस वेले उह पूरी चढ़दी कला सी और उसनों इस गल का कोई रोस नहीं सी कि मेरा परिवार शहीद हो गया। उसनों इस गल की तसली सी, सुकून सी कि मेरे वांग मेरा परिवार भी जड़ा पंथ की सेवा दे विच लिखे लग गया। भाई चरणजीत सिंह चन्ना का भी बहुत वड्डा रोल है, वह बब्बर खालसा दे राही उन्होंने मालवा जोन दे कमांडर सी जथेबंदी दे, और उन्होंने भी 10 साल सेवा निभाई है। और सब तो वड्डी गल है कि वह 1990 दे विच अमेरिका चले गए सी, अमेरिका जा के उत्थे रहन ते वसन तो बाद भी उन्होंने जिहड़ी पंथ की पीड़ तड़फ है वह वापस खिंच लिया। एक साल बाद ही वह पंजाब वापस आ गए, अपने जिगरी यार भाई जटाने दे नाल फिर वह मैदाने जंग दे विच संघर्ष दे विच उतरे। और दोनों दोस्त देखो, दोनों दोस्तों ने ऐसी अपनी दोस्ती निभाई कि दोनों कट्ठे शहीद होए। जदों ये नाके तो निकले ने ते पुलिस ने गड्डियां पिछे लाइया, ते गड्डी एक मोड़ ते जदों पिंड वाले मोड़न लगे ते गड्डी पलट गई, एक सिंह जख्मी हो गया ते उसने दूजे नूं कहा कि तू निकल जा, पर वो दूसरा सिंह कहिंदा मैं तैनूं छड्ड के नहीं जाना। जे यारी साडी ये है कि जे असी संघर्ष विच इकट्ठे हाँ तो फिर शहादत भी इकट्ठे पावांगे, ते दोनों ने शहादत भी उत्थे दोनों ने इकट्ठियां पाई। अज बड़े सालों के बाद जिहड़ा एक मरहूम गायक वालों भी अपने गाने दे विच बिल्कुल जी गया। मैं ये गल उसनों भी क्रैडिट देना कि मरहूम पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाल ने पूरी दुनिया नू एक बार SYL का मुद्दा ते बलविंदर सिंह जटाना ते उहदी शहादत ते उहदे कारनामे बारे जानकारी दित्ती है। अज पूरी दुनिया दे विच भाई जटाना चर्चित है, हर एक दी जबान ते है, नौजवानों की जबान ते है। और सब तो वड्डी गल मैं समझदा कि पानी अज भी लुट्टे जा रहे ने, संघर्ष की अज भी लोड़ है, और जद जद यह संघर्ष तिखा होएगा भाई जटाना उहदा केंद्र बिंदु रहेगा। आने वाले नौजवानों लिए जिन्हों ने आज़ादी के संघर्ष में कुदना है, जिन्होंने संघर्ष में जोड़े लड़ रहे हैं, उन्हों सारियां लिए भाई जटाना तो भाई चन्ना प्रेरणा स्रोत रहेंगे। हाँ जी, दल खालसा वालों ये श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी एक लिखती तौर पर गुजारिश की गई सी कि भाई बलविंदर सिंह जटाना की जिहड़ी तस्वीर है वह सिख अजायब घर के लाई जाए। साड़ी उस मंग ते गौर करदे आ, श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की अंतरिम कमेटी ने मता पास करके प्रवानगी दे दिती है। प्रधान हरजिंदर सिंह धामी जिहड़े हुणे इस समागम दे विच शिरकत करके गए ने, अपने अपनी गलबात दे विच संबोधन करदे आ उन्होंने इस गल नूं कहा कि बहुत जल्दी उस योधे की उस शहीद की तस्वीर श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों सिख अजायब घर च लगेगी। ठीक है, योधिया की पहले आपका नाम दस्सो। हरपाल सिंह चीमा, प्रधान दल खालसा। अज जी बरसी है ये मना रहा खालसा पंथ श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के सहयोग के नाल। पानी का मुद्दा पंजाब के लिए सदा ही, जदों तो पंजाब हिंदुस्तान की वंड हुई है 1947 तो उस तो बाद चर्चित रहा, और पानी है जोड़ा ये पंजाब का उदों तो ही लुटिया जा रहा। उदों तो पहला तक पहला तो हाले पानी का जोड़ा क्रैडिट है वो पंजाब नूं 1947 तो पहला मिलता सीगा, उहदी रॉयल्टी मिलती सी, पर 1947 तो बाद वो रॉयल्टी है जिहड़ी वो भी बंद कर दित्ती गई है। और इस पानी की लुट दे जिहड़ियां रवायती पार्टियां ने, चाहे वह श्रोमणी अकाली दल बादल होवे, चाहे वह कांग्रेस पार्टी होवे,
ये पार्टियां जिहड़ियां ने मतलब जिम्मेवार ने, पर साडा नौजवान वीर जिहड़ी अज्ज असीं वर्सी मना रहे हैं 31 साल तो बाद जिहड़ा चर्चित होया ना ये बलविंदर सिंह जटाणा, ये वो वीर है जिन्हें उस पानी नूं डक लाया और अज तक मुड़ के वह खुलिया नहीं ना ये आने वाले समय से कभी जिंदगी भर के खुलूगा। SYL सदा दे लई बंद हो गई है। नहीं, श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी ने जिहड़ा अज्ज साडी बेनती दे उत्ते इह गल कही है कि असीं आने वाले महीने दे विच उन्हां दी तस्वीर है जिहड़ी उह जायब घर दे विच लावांगे। इन्हां दे नाल बहुत बहुत धन्नवाद श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी दा, स्पैशली हरजिंदर सिंह धामी उन्हां दा जिन्हां ने साडी इह डिमांड है जिहड़ी इह मन्नी है। मतलब ज्यों मिल बछड़े प्रीत नूं लावे, कामन प्रीत जां पिर घर आवे, हर जन प्रीत जां हर जस पावे। सतगुरु जी ने पवित्र गुरबाणी दे विच प्रीत की गल कीती कि बछड़े की गऊ दे नाल एक सुहागवती दी उहदे अपने अंत दे नाल ते हरी जन की प्रीत हरी जस गायण करन दे नाल जिन्हां दी फिर ये प्रीत बन गई वह फिर जीवन के मरण के जीवन तो मुक्त हो गए। उन्होंने समतल से जीवन जीविया, यो कारण आ सतगुरु जी पवित्र गुरबाणी के सानू ये भी बख्शिश करते हैं, मरने ते जागत डरे जीविया लोड़े सब कोए, गुरप्रसादी जीवत मरे हुक्मे बूझे सोए, नानक ऐसी मरनी जो मरे ता सद जीवन। कई तो मर के मरते कई जिंदे जी मर जाते, वो किड़े वो मरजीवड़े जेड़े गुरु को समर्पित हो जाते, जेड़े गुरु के नाल प्रीत पा के गुरु के बचना से बेइंसाफी के खिलाफ पहरे दे जाते, उन्होंने बिचों फिर साढ़े भाई बलविंदर सिंह जी जटाणा, क्योंकि अक्सर देखने में आता जेड़ा बड़ा जुल्म हो शहादत देनी पैंदी, किड्डा बड़ा उदों एक सिस्टम चल पिया सी बड़े पद्धर ते पंजाब दे पानियां दी लुट हो रही सी, पर उन्हें अपने स्वासां दी पूंजी दे नाल वो सारा अज पंजाब नूं बख्शिश कीता, नहीं तो शायद असीं पहले मारू थल बन जाते। भाई चरणजीत सिंह जी बब्बर, ये क्योंकि शहीदियां जिन्हां दीआं शहीदी गाथां गाईआं जांदीआं वो मरजीवड़े गुरु तों निशावर हो के जांदे आ, ते मैं समझदा अजोके युग दे विच जिन्ह ने गुरु पीरा उस 84 के कांड तो पहला भी 78 भी तो 84 के भी जिन्होंने उन्हें पीड़ा सहारिया, जिमें इतने इस धरती के उत्ते जावर ने गुरु घर पर हमला करके जिथे सतगुरु जी दियां पवित्र दो देहां दे विच भी गोलियां गुरु ग्रंथ साहब के सरूपां विच मारियां, ढै ढेरी किया पवित्र साडा तख्त श्री अकाल तख्त साहब, सिखां ने बड़ा बड़ी हिम्मत की सरकारी बनाया ढाया मुड़ के नवें सिरों इमारत बनाई, पर सिद्धांत जिहड़े उन्हां दे उत्ते ओह मरजीवड़े ओह फिर अपनियां शहीदी दे जाम पी गए। सो उन्हां दे प्रणाए अज आपां उन्हां दी मिठी ते पवित्र याद दे विच इह यादां उन्हां दीआं गाईआं जांदीआं जिहड़े अपनी जिंदगी दे विच भी जिउंदे वेले भी जिउंदे ते मरण उपरंत शहीदी पाउण उपरंत भी जिउंदे आ। आम बंदा मौत आउण ते मुक जांदा, शहीद का जीवन ही उहदी शहीदी तो बाद शुरू होंदा। सो उहनां महान शहीदां नूं नमस्कार करदे उहनां दी पवित्र याद दे विच, और गुरु साहब कृपा बख्शिश करन, एक मेरे ते थोड़ा जिहा बोझ भी उह भी अगले महीने ला देंगे, क्योंकि भाई साहब जी की तस्वीर मता हो चुका अजायब घर च लाउण दा, वह भी अगले महीने जतन करांगे, अगले महीने लग जाए। सो मैं अंत दे विच दल खालसा का भी जिहड़े ये जतन करते आ उन्हां कौमी परवानियां दी उस शहादत नूं मिठी याद नूं हमेशा याद रखते आ, सो इन्हां दा भी धन्नवाद, समुचियां संगतां दा धन्नवाद, परिवार नूं भी बेनती करदा सतगुरु जी कृपा करन सतगुरु जी, क्योंकि एक दीवा जिले जग जाए उहदा रोशन लम्मा समा गुरु जी कहिंदे फिर बख्शिश हुंदा, वह परवाने ने परिवार की एक महान विरासत बन के रहना जिहड़ी बेलियां दे हिस्से आउंदी आ। सो गुरु साहब कृपा करनी बेनती करके कहिंदा जाचक सारी संगत का फिर तो बहुत बहुत धन्यवाद।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।